जब ये लड़का यूट्यूब पर वीडियो देखता है सलीम के छीनने से पूरी सलीम कितनी चौड़ी हो जाती है, फिर इसको विश्वास नहीं होता। फिर ये सलीम लेता है। उससे पहले है मेरे बोलेना, जो भी वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे, उसके घर में कोई चीज़ की कमी बताने देना। फिर ये सलीम लेता है और उस सलीम को खोल के एक टेबल पर रख लेता है। सलीम को टेबल पर निकालने के बाद उसको पूरी तरह वो घसीटने लग जाता है और ऐसे कई देर करने के बाद वो बहुत देर तक करता रहता है। आपको लगता है ये हो पर आप घर पे ट्राई करके मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना ऐसा होता है या नहीं होता। मेरे हिसाब से तो नहीं होता, ये वीडियो फेक है और आप कमेंट करके बताना रियल है।